गुड मॉर्निंग दोस्तों। कैसे हैं आप लोग। चलिए आज आपको ले चलते हैं इस खूबसूरत पहाड़ी पे जहाँ से दूर दूर का दृश्य इतना अट्रैक्टिव है जिसे देख के आप बिना देखे रह नहीं पाएंगे। देखिए इस खूबसूरत पहाड़ी पे एक खड़ा बरगद का पेड़ जहाँ पर पूरी इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छी तरह से मिलती है और इन पहाड़ियों पे लहलहाती हुई हवाएं और ये दृश्य इतना मनोहर और रमणीय है। इन जगहों पर आने से कभी आपका हृदय परिवर्तित हो